तो आज मैं जैसे ही नहा धोकर पूजा पाठ करके बाहर आता हूँ तो आसमान के काले बादल मंडरा रहे थे और पानी आने का संकेत दे रहे थे। और फिर मैं इन बादलों को देख ही रहा होता हूँ कि इतने में मनीष भी उसकी गाड़ी लेकर आ जाता है और बोलता है कि चलो कहीं पर घूम के आते हैं। फिर क्या था, फटाक से गाड़ी में बैठता हूँ और दोनों निकल जाते हैं कहीं पर घूमने के लिए। फिर इस हाईवे के रोड से होते हुए जगह जगह घूमने के बाद कुछ ही देर में पानी के छींटे भी आने लग जाते हैं और फिर हम यहाँ से निकल ही रहे होते हैं कि उतने में पानी अच्छा तेज आने लग जाता है। फिर इस पानी में घूमते फिरते हम आ जाते हैं बस स्टैंड, क्योंकि आज मेरी बुआ का लड़का भी घर आ रहा था। एंड फिर गाड़ी में से उतरते ही ये आलू बड़ा दिख जाता है जो कि ऋतिक भैया को कुछ सामान दे रहा था। फिर यहाँ पर सभी से मिलते करते हम लोग निकल जाते हैं घर की ओर, क्योंकि हम जिसके लिए रुके थे उसको आने में यहाँ पर टाइम लगेगा। एंड में जैसे घर आता हूँ तो यहाँ पर ये स्कूल के बच्चे लोग दिख जाते हैं जो कि पानी का आनंद ले रहे थे। और इतने में मेरे दोस्त लोग भी नहाते नहाते रोड पर आ जाते हैं और मेरे को बुलाते हैं कि तू भी नहा ले। नहा तो मैं भी लेता, लेकिन मेरा मन नहीं था, इसलिए मैं घर के अंदर आ जाता हूँ क्योंकि पानी में थोड़ा बहुत मैं भी गीला हो रहा था। एंड फिर 10-15 मिनट के बाद मैं आ जाता हूँ बस स्टैंड और यहाँ से मैं मेरी बुआ के लड़के को भी घर ले आता हूँ। और सुबह से हम दोनों ने कुछ नहीं खाया था, इसलिए हम खाना खाने